ये स्पीकर है और ये इसके पीछे है फंक्शन। ठीक है जनाब, ये होगा यहाँ से ऑन, सॉरी ऑन था, ये हो गया ये ऑन। इसमें ये रिंग लाइट है जो कि बहुत ही खूबसूरत लगती है। अच्छा, अब इसके जो है ना हम साउंड की तरफ चलते हैं, इसमें गाना लगाते हैं और आपको साउंड क्वालिटी इसकी चेक करवाते हैं। तो जनाब हम आ गए हैं, इसकी आपको साउंड क्वालिटी चेक करवाते हैं। इसमें हम गाना चला रहे हैं और ये जो है इसका गाना हमने चला दिया है। इसकी आवाज़ बढ़ाते हैं। ये चोरी चोरी तेन चाखा